हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू रिवाइज स्टडी फ्रेंड्स। बर्तमान आम आलोचना करवा आम जो रही भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो से विभाग आम आजिका भिडियो आलोचना करवा मु कहीदे यही सब आमर ऑल इंडिया एग्जाम रो आसबार संभावना रही एवं जो सब क्वेश्चन मु आलोचना करुच्ची यही सब आमर जो पूर्व वर्ष सब एग्जाम जी भी एग्जाम प्रीवियस ईयर सब यही सब क्वेश्चन ही आसूला एवं यही सब क्वेश्चन को मु कलेक्शन करिछि एवं सेही सब क्वेश्चन आजिका वीडियो रे आलोचना करबा। ता सहित मु कहि यार पीडीएफ सहित आंसर सहित मु आपनकु आमर जो तले लिंक अछि देखिबे टेलीग्राम ग्रुप सेठी आपन जॉइन हे गले एही सब मु प्रोवाइड कर देथिबे ऑलरेडी सेहितो आपन कलेक्शन करी कि याको आराम से ध्यानमग्न हे कि मध्य पढ़ी परिबे। तो आउ लेट करिबानी देखंतु जो रही एक नंबर क्वेश्चन देखंतु एठारे एक नंबर क्वेश्चन जो रही द गवर्नर ऑफ ए स्टेट इज अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस ऑफ द। तो जो रही आमर कहार परामर्श परे आमर जो रही देखंतु प्रेसिडेंट जी कि राष्ट्रपति राज्यपाल को नियुक्ति करती बुझी होची ना। प्रेसिडेंट आमर जो गवर्नर ताको नियुक्ति करती कहार परामर्श परे ऑप्शन रही कौन प्राइम मिनिस्टर को वाइस प्रेसिडेंट को चीफ मिनिस्टर को तापर चीफ जस्टिस को। तो एमानक मध्यरु आमर जो रही राष्ट्रपति कहार परामर्श परे ए जो गवर्नर को नियुक्ति कराती बुझी होची ना। तो सठिक आंसर को देखो ये मु मार्क कर दूची एटा जो ऑप्शन नंबर ए जो रही देखंतु ए प्राइम मिनिस्टर बुझी होची ना। तो प्रधानमंत्री को परामर्श परे राष्ट्रपति कौन करते ना राज्यपाल को नियुक्ति करई थांती बुझी होची मने रखिबे एई सब। वर्तमान देखंतु 2 नंबर क्वेश्चन कौन रही देखंतु द प्रेसिडेंट गिव्स हिज रिजाइनेशन टू द। तो आमर जे प्रेसिडेंट राष्ट्रपति तांकर रिजाइनेशन काहाकू देई थांती चीफ जस्टिस पार्लियामेंट वाइस प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर। तो यही ऑप्शन मध्यरु आमर जे प्रेसिडेंट काहाकू तांको रिजाइनेशन देई थांती देखंतु जो रही ऑप्शन सठिक आंसर हो देखंतु जो रही ऑप्शन नंबर सी। सी कौन रही देखंतु वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति को तांकर रेजिग्नेशन लेटर देई थांती बुझी होची पूरा पूरी सठिक मने रखिबे सब को। नेक्स्ट देखिबा 3 नंबर क्वेश्चन देखंतु एठारे कौन रही फॉर व्हाट पीरियड डज द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होल्ड ऑफिस। तो यही ऑप्शन जो रही ऑप्शन मानक मध्यरु भारतर वाइस प्रेसिडेंट जोटा कि उपराष्ट्रपति केते समय शासन करती 5 इयर्स टिल द एज ऑफ 65 इयर्स 6 इयर 2 इयर्स। तो ऑप्शन गुड़ाए रही तो सठिक आंसर कोटा हो देखंतु ऑप्शन नंबर ए भल भाव देखंतु 5 इयर्स। तो 5 वर्ष पर्यंत से तांकर शासन समय तांकर शासन काल होता है कहार ना उपराष्ट्रपतिर बुझी होची। नेक्स्ट देखंतु 4 नंबर क्वेश्चन कौन रही देखंतु हु एमंग द फॉलोइंग होल्ड्स ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट। तो ये जो देइची 4 नंबर जो ऑप्शन गुड़ाक देइची भल भाव देखंतु राष्ट्रपति अनुपस्थित रे एमानक मध्यरु किए शासन कार्य करती गवर्नर बुझी होची इलेक्शन कमिशनर स्पीकर ऑफ लोक सभा प्राइम मिनिस्टर बुझी होची। तो सठिक आंसर को देखो ये मो मार्क कर दूची 4 नंबर जो रही ए रे देखंतु गवर्नर राज्यपाल बुझी होची। तो यही ऑप्शन मानक मध्यरु राज्यपाल आमर कहार ना राष्ट्रपति अनुपस्थित रे एमानक मध्य तांकर कार्य को चलई थांती शासन करती मने रखिबे। नेक्स्ट देखिया 5 नंबर क्वेश्चन एटा देखो 5 नंबर अच्छी देखो भल भाव रही व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू रिगार्डिंग द पेमेंट ऑफ द इमोलुमेंट्स ऑफ द प्रेसिडेंट। तो ये जो ऑप्शन देइची एई ऑप्शन मानक मध्यरु केउटी राष्ट्रपति प्रतिमूर्ति देय संबंध रे सत्य नुहे बुझी होची। तो ऑप्शन कौन रही देखीदेबा ए रे रही देखंतु कौन दे कैन बी रिड्यूस ड्यूरिंग ए फाइनेंशियल इमरजेंसी माने आर्थिक जरूरीकालीन समय रे सेगुड़ी को ह्रास करा जाई पारे बुझी होची। बी रे कौन रही
दे आर शोन सेपरेटली इन द बजेट। तो सेमाने बजेट्र पृथक भाव में सेगुड़िक जो गुड़िक खर्च करते सेगुड़िक बजेट्र पृथक भाव में दर्शा जाए। सी रे कौन रही दे आर चार्ज ऑन द कॉन्स्टिजेंसी फंड ऑफ इंडिया। तामाने कौन से भारतर कॉन्स्टिजेंसी फंड उपरे चार्ज करा जाए बुझी ना। डी रे कौन रही दे डू नॉट रिक्वायर एनी पार्लियामेंट सैंक्शन। एटा होची से माने पार्लियामेंट रो कोनसी संसदर अनुमोदन आवश्यक करती नहीं। तो सठिक कोटा हो बुझी ना। तो सठिक हो देखो ऑप्शन नंबर सी जो रही सी सी कौन रही दे आर चार्ज ऑन द कॉन्स्टिजेंसी फंड ऑफ इंडिया। तो सेमान को भारतर कॉन्स्टिजेंसी फंड उपरे चार्ज करा जाए। तो यही ऑप्शनटा सत्य नुहे बुझी ना। पूरा पूरी सठिक भल भाव देखिए ये सब को। 6 नंबर देखु बर्तमान कौन रही 6 नंबर देखु द टोटाल नंबर ऑफ मेंबर्स नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट टू द लोकसभा बुझी। तो आमर जे कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा को मनोनीत होइतिबा मोट सदस्य संख्या केते मन रखिए देख 16 18 14 12। तो राष्ट्रपति द्वारा जो लोकसभा एवं राज्यसभा को टोटाल मोटामोटी भाव में केते जन मनोनीत सदस्य। सठिक आंसर को देखो ये मु मार्क कर दूची जो 6 नंबर रही ऑप्शन नंबर सी 14 बुझी मन रखिए ये सब को। नेक्स्ट देखिबा 7 नंबर क्वेश्चन। 7 नंबर क्वेश्चन कौन अच्छी देखु ये मु मार्क कर दूची 7 नंबर व्हिच वन देखु व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट द इलेक्टोरल कॉलेज फॉर इलेक्टिंग द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बुझी। तो यही ऑप्शन मध्यरु केउटी भारतर राष्ट्रपति चयन पाई निर्वाचन कॉलेज गठन करे नहीं। ऑप्शन रही देखु ए रे इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ लोकसभा माने लोकसभा निर्वाचित सदस्य। बी रे कौन रही इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ ईच स्टेट माने प्रत्येक राज्यर विधानसभा निर्वाचित सदस्य। सी रे कौन रही इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल माने विधानसभा परिषदर मनोनीत सदस्य। डी रे कौन रही इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ राज्यसभा कौन तो राज्यसभार निर्वाचित सदस्य। तो सठिक आंसर कौटा हो देखो ये मो मार्क कर दूची 7 नंबर जो रही सीटा को लक्ष्य करूँ। सी कौन अच्छी इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल बुझी विधानसभा विधान परिषदर मनोनीत सदस्य मन रखिए ये सब को। नेक्स्ट देखिबा 8 नंबर क्वेश्चन कौन रही 8 नंबर देख एठारे द फास्ट ओमेन गवर्नर ऑफ ए स्टेट इन फ्री इंडिया वाच। तो आमर जो रही 8 नंबर ये ऑप्शन गुड़ाक देखो 4टा ऑप्शन देती ऑप्शन मध्य किए जी कि फ्री इंडिया जोटा कि मुक्त भारतर प्रथम महिला राज्यपाल गवर्नर देखु ए रही कौन मिसेस इंदिरा गांधी। बी रे रही मिसेस विजयलक्ष्मी पंडित। सी रे रही मिसेस सरोजिनी नायडू। डी रे रही मिसेस सुचेता कृपालानी। तो यही ऑप्शन मध्य किए आमर फ्री इंडिया मुक्त भारतर प्रथम गवर्नर प्रथम राज्यपाल। तो देखो सठिक आंसर को ये मु मार्क कर दूची 8 नंबर ए हो ऑप्शन नंबर सी। सी कौन रही मिसेस सरोजिनी नायडू मन रखिए। 9 नंबर क्वेश्चन को देखो व्हिच ऑफ द फॉलोइंग अपॉइंटमेंट इज नॉट मेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। देखो जो ऑप्शन रही ये ऑप्शन मानक मध्यरु कहार नियुक्ति को आमर प्रेसिडेंट कोई न था बा प्रेसिडेंट को द्वारा होई न थाए। देखो ए रही चीफ ऑफ द आर्मी स्पीकर ऑफ लोकसभा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चीफ ऑफ द एयरफोर्स। तो कहार नियुक्ति आमर प्रेसिडेंट द्वारा करा जाए ना इंडिया प्रेसिडेंट द्वारा ये ऑप्शन मध्यरु देखो सठिक आंसर को ये मु मार्क कर दूची 9 नंबर जो रही। तो यहीटा हो ऑप्शन नंबर बी को लक्ष्य करूँ। बी
ସ୍ପିକର ଅଫ୍ ଲୋକସଭା କିଛି ହେଉଛି ସ୍ପିକର ଅଫ୍ ଦ ଲୋକସଭା ମନେ ରଖିବେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଏଇଟା ବି ଏଇସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ତାପରେ ଆଜିକାର ଲାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁ ରହିଛି ଆମର ଏଠାରେ ହୁ ଆପଏଣ୍ଟସ୍ ଦ ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବୁଝି ହେଉଛି ନା। ତ ଆମର ଯେଉଁ ରହିଛି ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମାନେ ଭାରତର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ କିଏ ଆପଏଣ୍ଟସ୍ କରିଥାଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଲୋକସଭା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ ସିଟିଜେନ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର୍କୁ ଏଇଠି ମୁଁ ମାର୍କ କରିଦେଉଛି ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ 10 ନମ୍ବର ହେଲେ ମୁଁ କହିଦେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ଯେଉଁ ରହିଛି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଯିଏକି ଆମର ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଆପଏଣ୍ଟସ୍ କରିଥାନ୍ତି କାହାକୁ ନା ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବୁଝିହେଉଛି ନା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ। ତ ଆଜି ଥିଲା ଇଏ ଆମର 10ଟି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଇଏ ସବୁ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏଇସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆମର ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର୍ ମାନଙ୍କରେ ବହୁତ ସବୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ପଡ଼ି ଆସୁଛି କେବଳ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ ନୁହେଁ ଆମର ଇଣ୍ଡିଆର ଯେକୌଣସି ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଉ ତା ସହିତ OPSC UPSC ଭଳିଆ ବଡ଼ ବଡ଼ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ମଧ୍ୟ ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ସବୁବେଳେ ପଡ଼ି ଆସୁଛି। ତ ଏଇସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହିଁ ଆମର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରହିବ ତ ଭଲ ଭାବେ ଦେଖିବେ GK GS ପାଇଁ ଏଇସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ତା ସହିତ ଆମର ଏଇ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଓଡ଼ିଆ ମଧ୍ୟ ଛାଡ଼ା ହେଉଛି ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ଯେକୌଣସି କମ୍ପିଟେଟିଭ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଓଡ଼ିଆ ଯେଉଁ ସବୁ ରହିଛି ଗ୍ରାମାର ସେଇ ସବୁକୁ ଛଡ଼ା ହେଉଛି ଭଲ ଭାବେ ଦେଖିବେ। ଆମର ଭିଡ଼ିଓର ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟରେ ଅଛି ଓଡ଼ିଆ ପାର୍ଟ ଯେଉଁଟା ରହିଛି ସେଠି ଯାଇକି ଆପଣ ମଧ୍ୟ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ହେଇପାରିବେ। ତ ଆଶା କରୁଛି ଏଇସବୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ନିହାତି ଭଲ ଲାଗିବ ନିହାତି ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ତା ସହିତ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ ଆସିଛନ୍ତି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଓକେ ତ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।